हट जाओ, जिगर पटकने का मन कर रहा है मेरा। डॉक्टर साहब जल्दी चलिए, हमारे भाई की ना तबीयत बहुत खराब है। हम क्या बताएं आपसे, उसको पता ना कितनी खांसी आती है। दुनिया भर की खांसी ना उसी पे आ गई है। चलिए इलाज कर दीजिए चल के। चलिए हम भी देखते हैं ऐसी कौन सी खांसी आ गई है जिसको डॉक्टर झटका नहीं सुधार सकता। क्योंकि हमने भी साइंस की तरक्की कर रखी है। हमारा नाम है डॉक्टर झटका। ऐसा झटका देंगे ना कि खांसी इनकी उठा के पटक जाएगी एक किनारे। चलिए देखते हैं कौन सा मरीज है। अरे डॉक्टर साहब आराम चलिए, लड़खड़ाओ मत, फिर जाएंगे। अरे नहीं नहीं, ये तो हमारे आने का स्टाइल ही ऐसा है। देखिए डॉक्टर साहब, आपके बाल एकदम समान नहीं से हैं। अरे ये तो हमारे बालों की स्टाइल ही ऐसी है, हमको देख के हजारों फिदा हैं। क्या क्या आप मरीज है क्या? ये मरीज। अच्छा ये मरीज है। देखते हैं किस तरह का मरीज है, इसको भी हम सुधार देंगे। अरे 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 ये पड़ा है रे। अरे बाप रे बाप, बच्चे सभी खतरनाक है। बैठ जाइए बच्चे, बैठ के देखिए आप लोग। कहाँ चिपक जाता है? खाली तो नहीं हो गया है, दिख रहा अरे क्या पड़ा है रे? एरिया ना भागा नीचे का रिया को दो। लगता है रिया मारना ही पड़ेगा, ऐसा नहीं मारेगा ये। रिया बैठो। ए अंकिता बैठी था, ये कराया हमारा हथियार। अब ऐसा लगाएंगे ना कि जन्मों जन्म तक खांसी नहीं आएगी इसको। डॉक्टर साहब इसको ऐसी गोली दो कि इसकी खांसी एकदम खत्म हो जाए। ऐसी बात क्या, ऐसी गोली देंगे ना कि जन्मों जन्म तक खांसी नहीं आने वाली। ये वाली दूरी नहीं करिए। क्या आपका पता डॉक्टर साहब हमने तो इसकी खांसी खत्म करने को बोला था, आपने तो जिंदगी खत्म कर दिया। हमारी कोई गलती नहीं है। आपने हमसे कहा था कि गोली दे दीजिए, हमने दे दिया गोली। अब हम कुछ नहीं जानते। अगर आप हमारा इतना टाइम वेस्ट करा दिया, इतनी देर में तो हम 10-15 लोगों को देख डालते।